थैंक यू। थैंक यू। बाय। चलो अब मैं चलती हूँ। रुको, ये हमारी फ्रेंडशिप की निशानी। थैंक यू। कहीं ये वो लड़की तो नहीं जिसने बचपन में मेरी जान बचाई थी? नहीं, वो तो अनाया है। ये देखो तिल, मैं ही वो लड़की हूँ जिसने तुम्हारी बचपन में जान बचाई थी। और वो लॉकेट, वो कहाँ है जो मैंने तुम्हें दिया? लॉकेट तो खो गया मेरे से। आप प्लीज जल्दी चल लेंगे वरना वो लोग फिर आ जाएंगे। हाँ हाँ। आप यहीं रोक दो, मैं बस यहाँ से चली जाऊंगी।